संगत पे थोड़ा सा ट्रस्ट करके देखते हैं। आज मैं सवारी करने लगा हूँ इस पे, देखते हैं ये मेरे साथ क्या सलूक करती है। मेरा स्पिनर का प्रॉब्लम भी है, तो थोड़ा थोड़ा इसको चलाएंगे आराम से। मेरे ना तो डर गई है, वेख ला मूत्र दिता है घोड़ी पहले ही। बस शाबाश, काबू की तू करनी है, चल। शाबाश, चल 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 चल, शाबाश। सो वीवर दिस राइड बेस्ट फॉर एवर, क्योंकि संगत पे आज फर्स्ट टाइम मैंने ट्रेनिंग के बाद पहली राइड ली है। माशाल्लाह बेहतरीन चली है, ज़बरदस्त चली है। और अभी इसकी जो है ट्रेनिंग कंटिन्यू है, यानी कि फुल ट्रेनड नहीं है। लेकिन आज मेरा दिल किया कि मैं चलो थोड़ी सी इस पर राइड करके देखता हूँ, बस। तो माशाल्लाह अभी ये बिल्कुल नॉर्मल बिहेव करती है और बड़ी अच्छी ट्रेन हुई है। और सबसे अहम पॉइंट मैं आपको बताता चलूँ, नीचे ओवरले में मैं लगाऊंगा जो कड़ी गिटका का जिक्र हमने प्रीवियस व्लॉग में किया था, जो लोहे से बने होते हैं। आज इसके पाँव में हमने वो भी डाले हुए हैं अभी इस वक्त, और उसके बावजूद मैंने इसके ऊपर राइड किया और माशाल्लाह बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा है। और इसका तमाम तर क्रेडिट इन ट्रेनर हजरात को जाता है जो इन पे इतनी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। थोड़ा सा कैमरा दिखाना, पीछे घोड़ा, ये आप देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा मुशक्क़त इन पे होती है। इस भाई को तकरीबन 30 मिनट हो गए हैं मुसलसल इसी तरह सर्कल में भगाते हुए घोड़े को। शाबाश, थैंक यू वेरी मच संगत, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा आज की राइड का आपके साथ। संगत को भले गुस्सा आ रहा हो, लेकिन राइड जो है इसने बहुत ही अच्छी दी है आज। थैंक यू वेरी मच फॉर दिस काइंड। हाँ जी, ये प्रोफेशनल ट्रेनर जो हैं अब ये दोबारा से बैठ गए हैं इसके ऊपर, और अब ये भगाएंगे इसको। 1 मिनट उस्ताद रुके है, एक कोई हरकत तो ना करे सी। अच्छा, मैं आपको अभी दिखा दूं थोड़ा सा, जो कड़ी गिटके का जिक्र हमने किया आपको। ये एक तो रस्सी बांधी हुई है पाइप से, उसके ऊपर ये देखें जो छनक रहे हैं इनको कहते हैं कड़ी गिटका। आगे जो है ये डबल है लेकिन थोड़े पतले हैं, और पीछे वाले पाँव में जो है ये नीचे वाला जो कड़ा है, ये ठहर जाओ ठहर जाओ, ये जो है जूम करके मैं आपको दिखाता हूँ, इसको जो है कड़ी गिटका बोलते हैं। तो इसका वेट ज़्यादा नहीं तो 250 ग्राम्स है तकरीबन एक का। चलें जी, ज़बरदस्त माशाल्लाह। तो ये सर मुजाहिद हुसैन साहब हैं, इनका नाम है, जो ट्रेनर हैं जिन्होंने मुझे राइड करवाई है संगत पे। अब मैं उतरा हूँ तो ये दोबारा से जो है इस पे सवार हो गए हैं, ये राइड कर रहे हैं। उसके बाद आपका नाम क्या है भाईजान? ये गुलाम हैदर समेजा साहब हैं, ये भी ट्रेनर हैं और प्रोफेशनल ट्रेनर हैं। मुझे लगता है कि ये कुछ ज़्यादा ही सख्त बंदा है। इसको पूरे 30 मिनट हो गए हैं, पिछले 30 मिनट से घोड़े को इसने 1 सेकंड के लिए भी रुकने नहीं दिया, और इसी तरह से मुसलसल जो है घोड़े को भगा रहा है सर्कल में। अब आप देखिएगा ज़रा गौर से कि घोड़े पे पसीना कितना है।